हेलो फ्रेंड्स, मैं शोभिक, मेरे चैनल में आप लोग को स्वागत है। तो जो हमारा प्रॉब्लम होता है जो कार में, जो कोई टाइम में कार का जो व्हील्स होता है वो लीक हो जाता है। तो कोई रास्ते में लीक हो गया तो हम लोग क्या करेंगे, इधर उधर ढूंढता हूँ जो उधर लीक सराने के लिए कोई प्लेस नहीं है। तो नहीं मिलेगा तो क्या करना पड़ेगा हम लोग को, जो स्टेफनी में जो एक्स्ट्रा जो व्हील रहता है वो रिप्लेस करना पड़ता है। तो हम लोग खुद करते हैं तो कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं होता है। और बहुत सारे आदमी होता है जो नहीं जानता है। तो मेरा ये कार का लीक हो गया, मैं 2-3 दिन फॉलो कर रहा हूँ। इसका जो एयर है वो नहीं रहा है, ठीक है। तो मैं आज दिखाऊंगा जो कैसे आप लोग जो नया ये चेंज करके आप लोग नया लगाएंगे, ठीक है। तो इसलिए क्या करना पड़ेगा, इसका जो खुलने के लिए जो है वो चाहिए, और आपका ये वाला चाहिए, ठीक है, जॉकी चाहिए, ठीक है। तो मैं एक घुमा रहा हूँ, एक खुल रहा हूँ पहले। हाँ, तो ये मैं कैसे घुमाऊंगा, मैं क्लॉकवाइज नहीं, एंटी क्लॉकवाइज मैं घुमाऊंगा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊंगा। देखिए, मैं एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज मैंने घुमा रहा हूँ। ये वाला नाट खुल गया, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग पूरा से पूरा चारों नाट खोल लेंगे। चारों नाट खुलने के बाद मैंने एक कैप निकल दिया, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसको मैंने सेट करूँगा, ठीक है। तो चलिए सेट कर लेते हैं। तो अभी मैंने इधर पे सेट किया इसको, ताकि ये वाला चीज़ इधर पे टच हो जाएगा। उसके बाद इसको धीरे धीरे ऊपर के तरफ ले लेंगे, ठीक है। तो देखते रहिए मैं कैसे ऊपर की तरफ लूँगा। देखते कितना देखिए, मेरा जो चाका वो ऊपर की तरफ उठ के जा रहा है, ठीक है। तो अभी ये वाला चाका पूरा हो गया। अभी मैं इसको बाहर की तरफ खींचूंगा। खुल गया, ठीक है। अभी मैं इसको निकाल देता हूँ। इसके बाद तो पूरे से पूरा साफ करके मैं इधर पे लगा दूंगा।
लगा लिया। ठीक है, इसके बाद मैं जितने नाट्स वगैरह था वो पुस्का लगा लूँगा। चलिए लगा लेते हैं। नहीं, इसके बाद मैं ये जो वाला नाट था, नाट का पहले मैं क्या करूँगा, ये वाला कैप लगा लूँगा। ठीक है, एडजस्ट कर लूँगा कैप को। ठीक है, इसके बाद मैं क्या करूँगा, ये नाट लेकर मैंने क्लॉकवाइज घुमाऊंगा, क्लॉकवाइज घुमाऊंगा। ठीक है, ऐसे करके मैं चारों नाट एक एक करके क्लॉकवाइज घुमाऊंगा। खुलने के लिए एंटी क्लॉकवाइज और लगाने के लिए क्लॉकवाइज। देकर धीरे धीरे क्लॉकवाइज टाइट दे दूंगा। बंद कर। अभी मैं इसको लूज कर दूंगा। ठीक है, और चाका नीचे की तरफ नमा लूंगा। देखिए गाड़ी नीचे की तरफ आ रहा है। बस इसको मैं बाहर निकाल लूँगा। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जब चाका रोड पे हो गया, मैं अभी इसको फाइनल टाइट कर दूँगा। हर नट को फाइनल टाइट कर दूँगा। ऐसे करके हम लोग जो टायर वगैरह है वो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग सोचते हैं जो मेरा टायर ख़राब हो गया, मैं बाहर जाऊंगा, कौन सा आदमी नहीं है, तो मिस्त्री वगैरह नहीं है, तो मैं कहाँ से सही करूंगा। तो ऐसा चिंता मत कीजिए, मेरा वीडियो देखते रहिए। मैं धीरे धीरे एक एक करके प्रॉब्लम के सॉल्यूशन आपके लिए लेकर आऊँगा कार रिलेटेड। तो आज वीडियो इतने तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, बाय।